अस्सलामुअलैकुम। पंजाब वेदर रिपोर्ट की तरफ से आप और आपके अहल खाना को दिल की अता गहराइयों से ईद उल अज़हा की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। दुआ है कि परवरदिगार आलम आपकी कुर्बानियों को शर्फ कबूलियत अता फरमाए और आपको तमाम जहरी और बातनी अमराज और हासिदीन से महफूज रखे। मोहतरम सामीन और नाजरीन, मानसून 2026 का आगाज़ रवायती तौर पर अपने वक्त पर या थोड़ा पहले ही होने का इम्कान है, जो कि जून के आखिर या फिर जुलाई में ही होगा। अभी फ़िलहाल मानसून नहीं है, इसलिए खुश्क मौसम का सामना आपको करना पड़ रहा है। ताहम प्री मानसून एक्टिविटीज़ हमें मशरकी और शुमाल मशरकी पंजाब के इलाकों में आने वाले दिनों के दौरान देखने को मिलेंगी। प्री मानसून या मानसून की ये खासियत है कि कम वक्त में ज़्यादा बारिश बरसती है। इस साल भी मजमूई तौर पर मामूल के आसपास, जबकि लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, चकवाल, कसूर, गुजरांवाला, गुजरात, सरगोधा, अटक, मियांवाली समेत शुमाली इलाकों में मामूल से ज़्यादा बारिश की मिकदार रिकॉर्ड होने के इम्कान मौजूद हैं और यहाँ पर भारी से बहुत भारी स्पेल भी देखने को मिलेंगे, जिस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह किया जाता रहेगा। बहरहाल गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान भी पंजाब के बेशतर मकामात पर मौसम खुश्क और शदीद गर्म रहा। कई मकामात पर दर्जा हरारत मामूल से ज़्यादा रिकॉर्ड किए गए। अगर इस मैप को देखें तो ये 26 मई का मैप है। इसमें देखा जा सकता है कि पंजाब के अक्सर मकामात पर जो दर्जा हरारत हैं वो मामूल से ज़्यादा रिकॉर्ड किए गए हैं। ताहम ये जो बहावल नगर के जो इलाके थे ये काफ़ी हद तक मुतासर हुए और यहाँ पर दर्जा हरारत जो था वो मामूल से 5 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया है। बात करते हैं यहाँ पर सेटेलाइट इमेज की, तो पंजाब के बेशतर मकामात पर मतला साफ दिखाई दे रहा है। आपको आगाह किया था गुज़श्ता अपडेट में कि कुछ बादल यहाँ पर जो है वो खित्ता पोठवार और शुमाली इलाकों में दाखिल होंगे, तो बादल दाखिल हुए। अगर मरी और आसपास के इलाकों में कहीं पर बारिश हुई हो तो हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। बाकी तो वैसे कहीं पर बारिश का इम्कान नहीं था। बात करते हैं हम यहाँ पर जो है वो आने वाले दिनों के दौरान बारिशों की सूरत हाल की हैं। तो फिलहाल एक सर्कुलेशन यहाँ पर शुमाल मशरकी पंजाब के इलाकों पर बन रही है, जो काफ़ी हद तक कमज़ोर है, लेकिन आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान ये शिद्दत इख्तियार कर सकती है। इसलिए इसके आसपास के इलाकों में इन मकामात पर एक्टिविटी का इम्कान मौजूद होगा, जिसमें नारोवाल, सियालकोट, गुजरात, मंडी बहाबुद्दीन, वज़ीराबाद, गुजरांवाला, हाफजाबाद, ननकाना साहिब, लाहौर, शेखुपुरा, कसूर के इलाके काबिल ज़िक्र रहेंगे। अब इन तमाम अजला में बारिश हो, हर जगह पर हो, इसका इम्कान तो नहीं है, लेकिन इन इलाकों में बादल बनने के इम्कान मौजूद होंगे। जहाँ पर बादल ताकतवर रहेंगे वहाँ पर ये कहीं कहीं अच्छी बारिश का सबब भी बन सकते हैं। बाकी इलाकों में कोई खातर खा एक्टिविटी हो इसका इम्कान नहीं है, लेकिन आज दोपहर के बाद यहाँ पर कोह सुलेमान पर डेवलपमेंट के इम्कान मौजूद हैं, जो कि महदूद इलाकों में आंधी के साथ बारिश का सबब भी बन सकते हैं, जो यहाँ पर मौसम को खुशगवार बनाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। बाकी अक्सर मकामात पर किसी खातर खा बारिश का इम्कान नहीं है। यहाँ पर कुछ जनूब मशरकी इलाका जाते हैं, यहाँ पर कुछ शुमाल की जनूब की हवाएँ चल रही हैं। बाकी इलाकों में हवाएँ फ़िलहाल नॉर्मल हैं। दिन काफ़ी हद तक गर्म रहेगा। अगर बात करें आने वाले दिनों की, तो अभी भी फ़िलहाल वेदर एजेंसियाँ जो है वो जून के इब्तदाई दिनों मई के आखिर और जून के इब्तदाई दिनों के दौरान पंजाब भर में बारिशों की पेश गोई कर रही हैं। इसमें रोज़ाना की बुनियाद पर बदलाव होता रहेगा, जिस बारे हम रोज़ाना की बुनियाद पर ही बात कर रहे हैं। ये मानसून है, इसमें हर घंटे में मौसमी सूरत हाल बदल सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा हवा के दबाव में फ़र्क पूरे के पूरे सिस्टम को तहस नहस कर सकता है। मतलब सिस्टम के आने में अहम किरदार अदा भी कर सकता है, उसके ख़त्म होने में भी अहम किरदार अदा कर सकता है। इस वक्त हम न्यूट्रल कंडीशन में हैं और इसका सामना भी हमें करना पड़ रहा है। बहरहाल यहाँ पर दर्जा हरारत की बात करें तो आज भी पंजाब के अक्सर मकामात पर जो दर्जा हरारत हैं वो मामूल से ज़्यादा रिकॉर्ड किए जाएंगे। कई मकामात पर दर्जा हरारत 47 से 49-50 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी रिकॉर्ड हो सकता है। बहरहाल ये सिलसिला कल से शुमाली इलाकों में जो है वो थम जाएगा, लेकिन बाकी इलाकों में कल भी और परसों भी यहाँ पर जो है वो गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। लेकिन 30 और 31 को आप देख सकते हैं कि दर्जा हरारत में काफ़ी हद तक कमी के इम्कानात मौजूद हैं। ये दर्जा हरारत मामूल से भी कम रहने का इम्कान यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर जून के पहले हफ्ते के दौरान कोई सिस्टम अच्छा असरअंदाज होता है, जैसे कि मॉडल पेशगोई कर रहे हैं, तो फिर तवक्को की जा सकती है कि जून के पहले 5-7 दिन भी दर्जा हरारत मामूल के आसपास ही रिकॉर्ड किए जाएँ। मगर यहाँ पर ये आपको आगाह करते चलूँ कि आने वाले दिनों के दौरान हब्स की शिद्दत मज़ीद बढ़ सकती है, क्योंकि नमी जो है वो मामूल से ज़्यादा तो ज़रूर रह रही है, मगर इतनी नहीं है कि ये हवाएँ ऊपर उठें। उसके बाद जो है वो जो सर्कुलेशन नहीं है, कोई हवाएँ अगर ऊपर उठ भी रही हैं तो फिर ऊपर नमी ने उसको काफ़ी कम मिल रही है। निचली सतह पर तो नमी काफ़ी हद तक ज़्यादा है, मतलब मामूल से ज़्यादा रिकॉर्ड की
जा रही है इतनी भी नहीं है कि ये जो है ऊपर उठकर बारिश का सबब बन जाए। इसलिए ये कहना कि आप नमी का कह रहे हैं, सर्कुलेशन भी मौजूद है, फिर बारिश क्यों नहीं हो रही, तो इसके लिए कई अवामिल होते हैं। लाजिम नहीं है कि नमी माहौल में मौजूद है तो फिर बारिश होना शुरू हो जाए, ऐसा नहीं होता। उसको बारिश बरसने के लिए भी अल्लाह ताला ने कई ऐसे अवामिल बनाए हुए हैं जो ज़रूरी होते हैं।